15,000 रुपए में ग्राफिक्स कार्ड। हाँ भाई लोग, ये 100% सच्ची बात। 15,000 रुपए में एक ग्राफिक्स कार्ड वाली गेमिंग सीपीयू हमने यहाँ पे बिल किए हैं आपके लिए, जिसमें आप यहाँ पे आराम से GTA 5 जैसा गेम आराम से रन करवा सकते हो। एंड दोस्तों, इस पीसी में सबसे जो इंपोर्टेंट थिंग वो है ये DDR4 बिल है। तो 15,000 बजट के अंदर पीसी में ग्राफिक्स कार्ड एंड DDR4 की सॉकेट मिलना है, सोने पे सुहागा की बात है भाई लोग। तो भाई लोग, इस पीसी के मदद से आप यहाँ पे आराम से वीडियो एडिटिंग, गेमिंग, कंटेंट क्रिएशन, ये सारी चीज आराम से स्मूथली रन कर सकते हो, जो कि आपका 15,000 बजट के अंदर आता है, जो कि फुली बजट पीसी बिल है। तो भाई लोग, इस पीसी बिल का फुल वीडियो हमने हमारे चैनल पे यहाँ पे अपलोड कर चुके हैं। उसका फुल वीडियो का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया हूँ, जाके डायरेक्ट देख सकते हो।